तुम इन्फ्लुएंसर हो? नहीं तो फिर ट्राइपॉड लेके इधर उधर क्यों घूमती रहती हो? मुझे वहम है। कैसा वहम? वहम जैसे मेरे मिलियन फॉलोवर्स हो जाएंगे, मैं फेमस हो जाऊंगी, मेरे हर तरफ फैंस ही फैंस होंगे, मुझे गर्मी कम लगेगी, मैं अपना खुद का ब्रांड बनाऊंगी, मैं बड़ा सा घर लूँगी, बड़ी सी गाड़ी होगी, मेरे घर वाले मुझसे प्यार करने लगेंगे, फ्री के कपड़े मिलेंगे, फ्री में यहाँ वहाँ ट्रैवल करूँगी, बड़े बड़े ब्रांड्स के साथ कोलैब करूँगी, हाई जीडीपी वाली कंट्रीज़ में जाके तस्वीरें खींचूंगी, प्राइवेट जेट खरीदूंगी, सबकी ऐसे तैसी कर दूँगी।